हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त डॉक्टर ओम प्रकाश। दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से ऐसी जानकारी बताएंगे जो बहुत ही इम्पोर्टेंट है। दोस्तों, ये बीमारी ज़्यादातर सर्दियों में लोगों को परेशान करती है और इसका नाम है गठियाबाई। दोस्तों, अगर आपको गठिया हो चुका है, आपके जोड़ों में दर्द बना रहता है, लगातार खत्म नहीं होता है, आपने एलोपैथिक बहुत सारी दवा कर लिया है, चाहे आपका 2 साल पुराना हो, 4 साल पुराना हो, आपका गठियाबाई परमानेंट खत्म हो जाएगा अगर आप इस दवा का प्रयोग करेंगे। दोस्तों, ये 4 जांचें आपके लिए जरूरी है। पहली है आपकी यूरिक एसिड। यूरिक एसिड से ये कंफर्म हो जाएगा कि आपके शरीर में यूरिक एसिड की मात्रा बढ़ी तो नहीं है, और इससे यह कंफर्म हो जाएगा कि यूरिक एसिड की वजह से ही आपके शरीर में जोड़ों में दर्द बना हुआ है या कटकट की आवाज़ आती है, यानी यूरिक एसिड जो है वो आपके जोड़ों के पास जमा होता है, जिसकी वजह से आपको इस तरह की दिक्कत देखने को मिलती है। लेकिन कुछ लोगों में यूरिक एसिड नहीं बढ़ा होता है, तो ऐसे में 3 और जांच आपके लिए ज़रूरी है। अब अगली जांच है आपकी एलएफटी। एलएफटी से कंफर्म हो जाएगा कि आपके लीवर में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, कि लीवर की वजह से ही आपको दिक्कत हो रही है। और यहाँ पर जो तीसरी जांच है वो बिडाल। बिडाल मतलब ये होता है कि आपके शरीर में कोई पुराना बुखार तो नहीं है। बुखार क्या करता है कि आपके शरीर को चूस लेता है, मतलब पूरी तरह से आपको अंदर ही अंदर खाता रहता है, और बिडाल से यह कंफर्म होता है कि आपके शरीर में टाइफाइड बुखार तो नहीं है। तो चौथी जांच आपकी सीबीसी है, मतलब कंप्लीट ब्लड टेस्ट। यहाँ पर आपको 4 जांच इंपॉर्टेंट करवाना है, उसके बाद ही आगे का स्टेप आपको फॉलो करना है, ताकि आपको दवा फायदा करे। क्योंकि काफ़ी लोग दवा करते रहते हैं लेकिन बाद में उनको कोई भी रिजल्ट देखने को नहीं मिलता है। इसलिए ये 4 जांच पहले ही आप करवा लीजिए, उसके बाद ही आगे के स्टेप फॉलो कर लीजिए। अगर आप ये चारों स्टेप फॉलो कर लेते हो तो आगे हम आपको बताते हैं कि पहले आपको क्या करना है। दोस्तों, हम आपको बता दें कि अगर आप चाय ज़्यादा पीते हो तो आपको चीनी पहले ही छोड़ देना चाहिए, क्योंकि चीनी के अंदर जो सल्फर होता है वो बहुत ज़्यादा नुकसानदायक होता है, और चीनी एक तरह से सफ़ेद जहर है। इसका मतलब यही है कि आपको चीनी छोड़ ही देना चाहिए। अगर आपको लगता है कि हम चाय पियेंगे ही पियेंगे, तो यहाँ पर हम आपको बता दें कि आप गुड़ की चाय पी सकते हो, और जब भी आप चाय बनाएं तो वहाँ पर कुछ बातों का भी आपको खास याद रखना है। जैसे कि अगर आपने 1 चम्मच चाय डाला है तो उसमें आपको आधा चम्मच अदरक डालना है, और उसके 1/4 मतलब 4 भाग कर लीजिए 1 चम्मच के, तो 1/4 आपको दालचीनी डालना है। ये आपके लिए ज़रूरी है। दालचीनी लकड़ी डाल सकते हो, या आप उसमें दालचीनी का पाउडर भी डाल सकते हो, और हो सके स्वाद के लिए आप 1-2 छोटी इलायची डालें। वो आपके ऊपर है डालना नहीं डालना। लेकिन अगर आप चाय पीते हो तो ये चीज़ें ज़रूर अप्लाई करें, ताकि आपको जल्दी से जल्दी रिजल्ट मिले। दोस्तों, अगर ये चाय के साथ आप करते हो तो आपको 100% चाय में जो भी केमिकल होते हैं, चाय में जो भी नुकसानदायक चीज़ें हैं, वो आपको नहीं होंगी। तो यहाँ पर चाय पीते वक्त आपको इन बातों का खास ध्यान रखना है। एक दिन में आपको 1 से 4 चाय तक पीना है, लेकिन हम आपको बता दें कि इसमें चाय आप बदल कर पी सकते हो। जैसे कि सुबह में आप चाय पी सकते हो सिर्फ अदरक की, बिना चीनी की। इसके अलावा आप ग्रीन टी पी सकते हो, या चाय अगर एक बार भी पी रहे हो तो आपको जो भी हमने पहले जानकारी दी उसको आपको फॉलो करना जरूरी है, अगर आपको गठियाबाई है तो। अगर आपको पुराना बुखार है तो हम आपको बता दें कि 1 रुपया कत्ता आप छाल ले सकते हो मदार का, और मदार का छाल लेकर आपको 10 से 15 दिन पीना है, सुबह सुबह बासी मुंह। अगर आप इसको पीते हो तो पुराना से पुराना जो बुखार है वो आपका खत्म हो जाएगा। फिर आपके जो शरीर है उसमें जो भी दवा करोगे उसमें आपको फायदा होने लगेगा। अगर आपको लीवर संबंधित प्रॉब्लम है तो उसका हम वीडियो बना चुके हैं, आप जाकर चैनल पर देख सकते हो। बाकी आप हमें बुकिंग करके पूरी हेल्प ले सकते हो। 100 रुपीज़ देकर आप हमें फ़ोन करके पूरी हेल्प ले सकते हो। आपको किस तरह की दिक्कत है उसमें हम आपकी पूरी हेल्प करेंगे,
ताकि आपको पूरा फायदा हो। दोस्तों खाने में ये चीजें आप जरूर शामिल करें, जैसे कि आपको चिया सीड लेना है और चिया सीड को आप ऑनलाइन मंगा सकते हो, इसका भी नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको जानकारी मिल जाएगा। तो चिया सीड को आपको क्या करना है, लगभग आधा चम्मच लगभग 1 गिलास पानी में भिगो देना है शाम को और सुबह पी लेना है। बस इतना ही करना है। बहुत हेल्दी एक तरह से नाश्ता भी आपका हो जाएगा और इसमें बहुत अच्छी मात्रा में जो भी आपका ओमेगा 3 फैटी एसिड है या आपका जो फाइबर है वो भरपूर मात्रा में यहाँ पर मिलेगा। इसके अलावा आप मामरा बादाम खाएं, अखरोट खाएं, खजूर खाएं, ये आपको खाना ही खाना है और ज़्यादा मात्रा में खाना है ताकि और बेहतर रिजल्ट आपको मिले। दोस्तों अगर गर्मी है तो कम से कम 1 से 2 गिलास आप नारियल पानी पी सकते हो। अगर ठंडी है तो आप दोपहर में भी नारियल पानी पी सकते हो और पानी आप जितना पी सकें उतना पिएं। खाने के लगभग 1-1.5 घंटे बाद में आपको लगभग 1 से 2 गिलास पानी पीना ही पीना है। मतलब एक दिन में 10, 12, 15 गिलास तक आप जरूर पानी पिएं ताकि आपको बेहतर रिजल्ट मिले। दोस्तों अब हम आपको बताते हैं कि आपको दवा कौन सी लेना है। तो यहाँ पर दवा में ज़्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है, आपको 2 ही दवा लेना है और दोनों के लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएंगे। सबसे पहले आपको हम यहाँ पर बताना चाहते हैं कि 1000 से 1500 आपको ओमेगा 3 फैटी एसिड के कैप्सूल लेना है और ये अच्छे होना चाहिए, मतलब कंपनी से बेहतर होना चाहिए और इसका लिंक हम आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रहे हैं। आप अपने हिसाब से देख लीजिए और डॉक्टर से सलाह कर लीजिए। अगर आपका वजन 50 किलो है तो आप कम से कम 1000 ओमेगा 3 फैटी एसिड जरूर लें। इसका यूज कम से कम आप 3 महीने करें, ये आपके लिए बेस्ट है ताकि आपको बेहतर रिजल्ट देखने को मिले। अगर आप ओमेगा 3 फैटी एसिड का प्रयोग करते हो तो जो भी जॉइंट में सूजन है और जो भी वहाँ पर दिक्कत है उसमें बहुत अच्छी तरीके से हेल्प हो जाएगी। मतलब जो भी पट्टी खराब हो चुकी है, दोनों हड्डियों के बीच की जो भी चीज़ है जो खत्म हो चुकी है उसको बनाने में पूरा हेल्प करेगा ओमेगा 3 फैटी एसिड। और अगर आप बेहतर कंपनी का लेते हो तो आपको रिजल्ट लगभग 15 से 1 महीने में देखने को मिल ही जाएगा। दूसरी दवा आपकी नवेदा जॉइंट सपोर्ट होगा और इसको आप सर्च करके भी देख सकते हो। इसमें आपको विटामिन डी, कैल्शियम और ग्लूकोसामाइन, मतलब जो भी ज़रूरत वाली चीज़ें हैं वो भरपूर मात्रा में आपको यहाँ पर मिल जाएंगी। इसमें आपको डोज किस तरह से लेना है ये आपके लिए ज़रूरी है। तो यहाँ पर आप नवेदा जॉइंट सपोर्ट के जो भी टैबलेट होंगे वो आपको सुबह शाम 2-2 लेना है, कम से कम 15 से 20 दिन तक, ताकि आपको जल्दी से जल्दी रिजल्ट मिले। उसके बाद सुबह शाम आप 1-1 कर सकते हो और जो आपका ओमेगा 3 फैटी एसिड है वो आप एक ही टाइम लें ताकि आपको बेहतर तरीके से जो भी शरीर की ज़रूरत है उसके हिसाब से पहुँचे। मतलब ओमेगा 3 फैटी एसिड के एक ही कैप्सूल लेना है 1000 से 1500 mg के, और जो भी आपका नवेदा जॉइंट सपोर्ट का है वो आपको 2-2 सुबह शाम लेना है ताकि बेहतर रिजल्ट जल्दी से जल्दी मिले। तो यहाँ पर अगर आप इन दवा का प्रयोग कर लेते हो तो गारंटी से बोल सकते हैं आपको 3 महीने के अंदर जो भी प्रॉब्लम है, चाहे वो किसी भी तरह की हो, चाहे वो कट की आवाज़ आती हो या लंबे टाइम से आपके घुटनों में दर्द है, तो ये सारी समस्या आपकी खत्म हो जाएगी। बाकी अगर आपके मन में इसको लेकर कोई सवाल है तो आप ज़रूर हमें फ़ोन कर सकते हो। हम डिस्क्रिप्शन में अपना नंबर भी दे रहे हैं और इसके लिए आपको बुकिंग भी करना होगा ताकि हम आपकी पूरी हेल्प कर सकें। दोस्तों वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।